हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल असद अली टीवी रिपेयर में सब भाइयों को खुशामदीद। प्लीज़ मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज जो एलसीडी है 32D2900, इसका फॉल्ट ट्रेस करते हैं कि क्या फॉल्ट है। ये नो डिस्प्ले पे है, इसके अंदर एक वाइट कलर का रेंटर बार से बन रही है, लेकिन पैनल पे कोई डिस्प्ले नहीं है। ये इसका मेन टी-कॉन है जिसके अंदर से वोल्ट बन के साइड कॉफ पे जाने होते हैं, क्योंकि मेरे हिसाब से मेन टी-कॉन ओके होना चाहिए, क्योंकि बार बन रहा है तो साइड कॉफ पे कुछ वोल्ट मिसिंग नज़र आ रहे हैं मुझे। बहरहाल मैं मज़ीद भी चेक करके आपको बताता हूँ कि मेन टी-कॉन पे वोल्टेज किस तरह है। ये VGH वोल्ट ओके हैं, VGL ओके हैं, VCC ओके हैं, HAVV ओके हैं और AVDD भी ओके हैं। ये सारे वोल्ट ओके आ रहे हैं। बहरहाल ये पैनल मैंने ओपन कर लिया, ओपन करके इसको उल्टा करके मैंने रख दिया है। अब इसको चेक करते हैं कि इसमें साइड कॉफ पे कौन सा वोल्ट मिस है। बहरहाल मैंने इसको जो है अलग से ये एक बोर्ड लगा दिया है। ये अलग से मैंने बोर्ड लगाया, जो अपना बोर्ड है उस पर मैं बैकलाइट्स ऑन करवाऊँगा। इस बोर्ड पे इस पैनल को ऑन करवाता हूँ। तो चलें जी, हम इस बोर्ड को ऑन करवा के साइड कॉफ पे देखते हैं कि हमारा फॉल्ट क्या है और क्या नहीं है। बहरहाल ये मैं आपको साइड कॉफ की पिक्चर भी शेयर कर रहा हूँ। ये साइड कॉफ है और ये साथ उसकी वोल्टेज मेंशन वाली भी पिक्चर मैंने शेयर कर दी है। तो ये वोल्टेज आने चाहिए। जो नंबर 1 वोल्ट है वो हमारे हैं जी VGH वोल्ट। तो सबसे पहले हमने जो चेक करने हैं वोल्ट, पहले मैं टी-कॉन पे मेंशन करता हूँ। हमारे VGH वोल्ट ओके हैं, ये देखें जी 33 वोल्ट ओके आ रहे हैं VGH वोल्ट। तो ये पॉजिटिव वोल्ट होते हैं जो तकरीबन 25-30 वोल्ट के करीब होते हैं, 33 वोल्ट के करीब आ रहे हैं। तो ये हमारे टी-कॉन पे ओके आ रहे हैं वोल्ट। अब हमने ये चेक करना है कि हमारे साइड कॉफ पे ये वोल्ट अवेलेबल हैं कि नहीं। तो ये मैं साइड कॉफ पे चेक करता हूँ। यहाँ पे ये नंबर 1 पिन है साइड कॉफ पे, जहाँ पर हमारे VGH वोल्ट आने। तो ये देखें यहाँ पे बिल्कुल 0 वोल्ट है, ना नेगेटिव है ना दूसरे वोल्ट है, बिल्कुल 0 वोल्ट पे खड़े में। यहाँ पे कोई VGH वोल्ट नहीं आ रहे। तो पहली बात है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम पहले ये वाले बोर्ड देखते हैं कि हमारा पैनल इन बोर्ड से ओके होता है, इनके अलावा भी कोई और बोर्ड ड्रॉप्ड है। ये नंबर 1 है, यहाँ पे ये VGH बोर्ड मिसिंग है। तो ये देखें, ये मैंने यहाँ पे जंपर लगा दी है नंबर 1 पे। जंपर लगाने के बाद ये देखेंगे मैंने जो VGH बोर्ड टी-कॉन पे मैंने दे दी है। तो अब इसको हम ये देखिए, ये है जी VGH पॉइंट, यहाँ पे मैंने वोल्टेज दे दी है यहाँ से। तो आप ये देखें, ये जंपर भी है जिसको मैंने बिल्कुल तरीके के साथ देखे, ताकि अगर हम पैनल को बंद भी करें तो उससे ये जो है वायर डिस्टर्ब ना हो। बहरहाल ये मैंने दे दी है। तो आप इसको ऑन करके देखते हैं कि हमारी पैनल की क्या पोजीशन है। तो इसे मैं ऑन करवाता हूँ, देखते हैं कि क्या। ये देखें जी अल्हम्दुलिल्लाह ये VGH वोल्टेज से हमारा जो मसला है वो हल हो गया और पैनल बेहतरीन ऑन हो गया। ये देखिए एक पॉइंट से मसला हल हो गया। और ये VGH पॉइंट, ज़्यादातर VGH पॉइंट बोर्ड शॉर्ट होते हैं, क्योंकि ये बोर्ड ज़्यादा होते हैं तो अक्सर ये स्पार्क कर जाते हैं, जिस वजह से फॉल्ट आता है। ये नहीं कि ये मैंने बिल्कुल पैनल फिट कर लिया। फिट करने के बाद मैं आपको अभी ऑन करवा के दिखवा देता हूँ। ये बिल्कुल LCD फिट हो गई है। Music licensing reimagined. और ये TCL लिखा हुआ आ गया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सेट ओके हो गया, बेहतरीन। मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।